फ्रेंड, वेलकम आवर चैनल। आज करेंगे आई वॉवेल्स। जिससे देखिए हम लोग साउंड वर्ड किए थे ना, आई एन साउंड वर्ड, आई टी साउंड वर्ड, ऐसे किए थे ना हम लोग। आज करेंगे पूरा वॉवेल्स, लिखेंगे आई वॉवेल्स। अभी मेरे साथ लिखिए। चलिए लिखते हैं पी पी आई आई एन एन पिन। पी चलिए लिखते हैं पी पी आई आई एन एन पिन। पी चलिए यहाँ भी लिखते हैं पी पी आई आई एन एन पिन। पिन। चलिए फिर नेक्स्ट लिखते हैं वीन, डब्लू डब्लू आई एन आई आई एन एन वीन। वीन। चलिए लिखते हैं डब्लू डब्लू आई आई एन एन वीन। वीन। चलिए उधर लिखते हैं डब्लू डब्लू आई आई एन एन वीन। वीन। चलिए नेक्स्ट करते हैं बी पी आई आई एन एन बीन। बीन। चलिए उधर भी लिखते हैं बी पी आई आई एन एन बीन। बीन। चलिए नेक्स्ट करते हैं टी टी आई आई एन एन टीन। टीन। चलिए नेक्स्ट करते हैं टी टी आई एन एन टीन। टीन। अभी मेरे साथ लिख रहे हैं ना, बोल के आप भी लिखिए। चलिए नेक्स्ट करते हैं एस एस आई आई एन एन सीन। सीन। चलिए लिखते हैं एस एस आई आई एन एन सीन। सीन। चलिए उधर लिखते हैं एस एस आई आई एन एन सीन। सीन। चलिए नेक्स्ट क्या है, एफ एफ आई आई एन एन फीन। फीन। चलिए उधर भी लिखते हैं एफ एफ आई आई एन एन फीन। फीन। चलिए नेक्स्ट में क्या है, के के आई आई एन एन कीन। कीन। चलिए लिखते हैं के के आई आई एन एन कीन। कीन। चलिए नेक्स्ट में लिखते हैं के के आई आई एन एन कीन। गेन। चलिए नेक्स्ट कहते हैं एच एच आई आई टी टी हीट। हीट। चलिए आप भी लिखिए मेरे साथ, एच एच आई आई टी टी हीट। मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन का ही बटन दबाइएगा, जिससे नेक्स्ट वीडियो जब भी आएगा सो नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट में लिखते हैं हम एच एच आई आई टी टी हीट। हीट। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं पी पी आई आई टी टी पीट। पीट। चलिए लिखते हैं पी पी आई आई टी टी पीट। पीट। चलिए उधर लिखते हैं पी पी आई आई टी टी पीट। पीट। चलिए लास्ट में ये क्या है, एल एल आई आई टी टी लीट। एल एल आई आई टी टी लीट। लीट। आप भी मेरे साथ बोल रहे हैं ना, लिखिए आप भी बोल बोल के, एल एल आई आई टी टी लीट। लीट। चलिए लास्ट में क्या है इधर, एस एस आई आई टी टी सीट। सीट। चलिए इधर फिर लिखते हैं एस एस आई टी सीट। सीट। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं, चलिए नेक्स्ट लिखते हैं के के आई आई टी टी कीट। कीट। के के आई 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 टी टी कीट। कीट। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं एफ एफ आई आई टी टी फीट। फीट। चलिए लिखते हैं एफ एफ आई आई टी टी फीट। फीट। चलिए नेक्स्ट में लिखते हैं एफ एफ आई आई टी टी फीट। फीट। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं डी डी आई आई पी पी डीप। डीप। चलिए लिखते हैं डी टी आई आई पी पी डी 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 आई आई पी पी डीप। डीप। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं एल एल आई आई पी पी लीप। डीप। एल एल आई आई पी पी लीप। लीप। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं एस एस आई पी सी एस
आई पी सीप। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं एस S आई I पी P सीप। sheep चलिए नेक्स्ट करते हैं टी T आई I पी P टीप। tip चलिए नेक्स्ट करते हैं टी T आई I पी P टीप। tip चलिए नेक्स्ट में क्या है एच H आई I पी P हीप। eep चलिए उधर लिखते हैं एच H आई I पी P हीप। heap नेक्स्ट में क्या है जेड jet आई I पी P जीप। jeep जेड jet आई I पी P जीड jet जीप। jeep के आई I डी D कीड। kid चलिए लिखते हैं के K आई I डी D कीड। kid के K के K आई I डी D कीड। kid चलिए नेक्स्ट करते हैं एल L आई I डी D लीड। lead चलिए लिखते हैं एल L आई I डी D लीड। lead एल L आई I डी D लीड। lead चलिए क्या है नेक्स्ट में एच H आई I डी D हीड। head एच H आई I डी D हीड। lead आर R आई I डी D read रीड। आर R आई I डी D रीड। read चलिए नेक्स्ट करते हैं बी B आई I डी D बीड। चलिए लिख P आई I डी D बीड। beat बी P आई I डी D बीड। beat चलिए नेक्स्ट करते हैं डी D आई I डी D डीड। did चलिए लिखते हैं डी D आई I डी D डीड did डी D आई I डी D डीड। did चलिए नेक्स्ट करते हैं बी B आई I जी G बिग। big बी B आई I जी G बिग। big आप भी मेरे साथ बोल बोल के लिखिए डी आई I जी G डिग। dig डी D आई I जी G डिग। G चलिए नेक्स्ट करते हैं एफ F आई I जी G फिग। fig एफ F आई I जी D फिग। fig चलिए नेक्स्ट क्या है जी G आई I जी G जीड। G जी G जी G आई I जी G जीज। G चलिए नेक्स्ट करते हैं जे G आई I जी G जेज। G जी जे J आई I जी G जेज। J चलिए नेक्स्ट करते हैं पी P आई I जी G पिग। big पी आई P जी P I जी G पिग। big चलिए नेक्स्ट करते हैं आर R आई I जी G रिग। rig आर R आई I जी G रिग। rig चलिए नेक्स्ट क्या है डब्लू W आई I जी G विग। wig डब्लू W आई I जी विग G विग। नेक्स्ट क्या है लास्ट जेड jet आई I जी G जिग। jig जेड jet आई I जी G जिग। jig चलिए आप भी बोलिए मेरे साथ हम भी बोलते हैं। चलिए पिन pin बीन bean बीन bean
टीन, teen, सीन, seen, फीन, feen, कीन, keen, कीट, kit, हीट, heat, पीठ, pit, लीट, lit, सीट। sit, चलिए नेक्स्ट बोलते हैं। कीट, kit, फीट, feet, डीप, deep, लीप, leap, सीप, sheep, टिप, tip, हिप, heap, जीप, jeep, किड, kid, लीड, lead, हिड, here, रीड। read, फिर क्या है? बीड, bead, डिड, did, बिग, big, डिग, dig, फिग, fig, जिग, jig, जिग, jig, पिग, pig, रिग, rig, विग, wig, जिग। jig. अगर मेरा वीडियो आज का अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइए कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। अगर बोलने में कोई भी गलती हुआ होगा इसलिए माफ़ कीजिएगा। बाय, थैंक यू।